الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين قال النبي صلى الله عليه وسلم من وجد سعادة أن يضحي ولم يضحي فلا يحضر مصلانا أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله العظيم محترم حاضرین بزرگوں عزیزوں اور دوستوں اللہ رب العزت نے ہم سب کو آج کے یہ مبارک دن نصیب فرمایا اور جلد از جلد مسجد میں حاضر ہونے کی توفیق عطا فرمائی. اس پر ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے اور دعا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ پوری امت کو یہ توفیق نصیب فرمائے. محترم حاضرین جن ایام سے ہم گزر رہے ہیں یعنی ماہ ذی‌الحجہ کی شروع کے 10 دن جو بڑے بابرکت ایام ہیں جن کا ذکر اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں فرمایا ہے اور ان ایام میں بڑی بڑی عظیم الشان عبادتیں بھی ہیں. حج جیسی عظیم الشان عبادت الحمدللہ شروع ہو چکی ہے اور اسی طرح قربانی کی عبادت ہم سب انشاءاللہ ادا کرنے والے ہیں. یہ سب حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یادگار اور ان کے خوبصورت طریقے جو اللہ رب العزت کو پسند آئے اور اللہ تعالیٰ نے رہتی دنیا تک کے لیے اپنے بندوں پر ان عبادتوں کو ان طریقوں کو فرض فرما دیا جو کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اللہ کے یہاں مقبولیت کی بہت ہی واضح اور بہت ہی بڑی دلیل ہے. چونکہ ان ایام میں لازمًا ہر کوئی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یاد کرتا ہے، انہیں خراج عقیدت پیش کرتا ہے، ان کی عظمت بجا لاتا ہے، ان کے کارناموں کو اور ان کی خوبصورت اور اچھی اچھی صفات کو یاد کرتا ہے. تو ارادہ ہوا کہ ہم بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی کچھ ایسی خوبصورت صفات، ان کی ایسی اچھی عادتیں جو اللہ رب العزت نے ان کی طبیعت میں ودیعت اللہ تعالیٰ نے فرما دی تھی، طبیعت کا ایک حصہ بنا دیا تھا، اور ان خوبصورت عادتوں کو ان خوبصورت صفات کو اللہ نے قرآن پاک میں ذکر فرمایا اور قیامت تک کے لیے اللہ نے ان باتوں کو محفوظ فرما دیا.
اگرچہ کہ یہ وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پوری صفات کو بیان کرنے کا نہیں ہے اور نہ ہی اس کا موقع ہے, لیکن ایک جگہ پر اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی کچھ خوبصورت صفات بیان فرمائی ہیں. میں چاہتا ہوں کہ وہ صفات میں آپ کے سامنے پیش کروں تاکہ ہمیں بھی ان صفات پر عمل کرنے کا ہمارے دلوں کے اندر جذبہ پیدا ہو, اللہ تعالیٰ وہ صفات ہمیں بھی عطا فرمائے, ہماری اولاد کو اور نسلوں کو اللہ رب العزت وہ صفات نصیب فرمائے. اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا ان ابراہیم کان امتا, کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی شان یہ ہے کہ وہ ایک امت کا درجہ رکھتے ہیں, ایک بہت بڑی جمعیت اور جماعت کا درجہ رکھتے ہیں جس کی تشریح مفسرین نے اور علماء نے یہ فرمائی کہ جس طرح ایک بہت بڑی جماعت اور بہت بڑی قوم کے اندر خوبیاں ہوتی ہیں, کسی کے اندر کوئی اچھائی, کسی کے اندر کوئی اچھائی, کسی کے اندر کوئی اچھائی, ہزاروں لاکھوں افراد ہیں, ہر کسی کے اندر کوئی نہ کوئی اچھائی, تو آپ ان تمام اچھائیوں کو جمع کر لیجئے تو وہ ہزاروں لاکھوں اچھائیاں ہو جائیں گی. علماء نے فرمایا, مبشرین نے فرمایا کہ لاکھوں لوگوں کی اچھائیاں, ایک بہت بڑی جماعت کی خوبیاں اس صرف ایک اللہ کے نیک بندے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اندر تھی. ہزاروں لوگوں کی صفات, ہزاروں لوگوں کا ایمان اس ایک اللہ کے بندے کے اندر موجود تھا, اور وہ انہوں نے ایسی اچھی زندگی گزاری جس کی وجہ سے اللہ نے ان کی صفات کو قرآن پاک کا حصہ بنا دیا. آگے فرمایا قانتاً للہ, اللہ سے کرنے والے, اللہ رب العزت سے بے انتہا محبت کرنے والے, اللہ کے سامنے آہوزاری کرنے والے, گڑگڑانے والے, اور اللہ کا خوف اور خشیت اپنے دل میں رکھنے والے, یہ صفت تھی حضرت ابراہیم علیہ السلام. اور فرمایا حنیفاً, حضرت ابراہیم علیہ السلام حنیف بھی تھے. حنیف کہتے ہیں تمام بدعات اور خرافات, تمام رسوم و رواجات اور تمام ادیان باطلہ, جتنے کفر و شرک کے طریقے ہیں اور جتنے لوگوں کے من گھڑت خدا میں اور لوگوں کے بنائے ہوئے اپنے طور طریقے, اپنے مذہب ہیں, ان تمام سے ہٹ کر, ان تمام سے بچتے ہوئے ایک اللہ کی عبادت اور ایک اللہ کی وحدانیت پر مضبوطی کے ساتھ جم جانا اور کفر و شرک کے ادنا سے شائبے کو بھی اپنے قریب آنے نہ دینا, جب کفر و شرک سے ہی اتنا بچنے والے تو پھر بدعات اور خرافات کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ایسا کوئی آدمی ہو تو اسے حنیف کہا جاتا ہے. اور یہ چیز حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اندر تھی. کفر و شرک تو دور کی بات, اس کا شائبہ تک ان کے قریب نہیں تھا, وہ اللہ کی وحدانیت پر مضبوطی کے ساتھ جمے ہوئے اللہ کے نیک بندے تھے. وما انا من المشرکین, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ میں بھی مشرکین میں چلے. آپ فرما دیجئے کہ میں بھی مشرکین میں چلے ہوں, جس طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام کفر و شرک سے بچتے تھے اور اس کے ادنا سے شائبے کو بھی اپنے قریب آنے نہیں دیتے تھے. ایک سچے مومن اور مسلمان کی
ये शान होनी चाहिए कि वो भी अपने आप को कुफ्र और शिर्क और उस जैसी जितनी चीजें हैं, उस जैसी शक और शुबा वाली जितनी चीजें हैं, उस जैसी जितने बिदात और खुराफात हैं, जितनी चीजें हैं, उन सब से अपने आप को बचाए। और फिर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की एक और खूबसूरत सिफत बयान करते हुए अल्लाह ने फरमाया, शाकिर लिअनअमे। हजरत इब्राहिम की शान तो यह थी कि वो हमेशा अल्लाह की नेमतों पर शुक्रगुजार थे, हमेशा अल्लाह की नेमतों पर शुक्र अदा करने वाले, कभी जो है शिकवा शिकायत नहीं की, कभी किसी तरह का कोई गिला नहीं किया, किसी तरह की कोई जो है नाशुक्री के अल्फाज या नाशुक्री की बातें उनकी जुबान से नहीं निकले। हालांकि हालात बड़े सख्त हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर आए, एक तरफ से बाप का जुल्म, फिर बादशाह वक्त नमरूद का जुल्म, और फिर अल्लाह ताला के कुछ ऐसे अहकाम, आजमाइशी अहकाम कि अपने बीवी और बच्चे को वादियां गैर दी जरा, जिस जहां ना पानी हो, जहां ना कोई बाग हो, जहां ना कोई दरख्त हो, कोई नहीं, एक जटिल मैदान वहां छोड़ देने का हुक्म। और फिर सबसे बड़ी आजमाइश अपने अकलौते और अपने खूबसूरत और होनिहार चलते फिरते हंसते खेलते मासूम बच्चे के गले पर छुरी फेर देने का हुक्म, ये कितनी बड़ी आजमाइश। लेकिन कभी भी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जुबान पर हर भी शिकायत नहीं है, शाकिर लिखना होगा। अल्लाह फरमाते हैं तेजी दबा हुआ, अल्लाह ने उनको चुन लिया था, अल्लाह ने उनको अपना खलील बनाने के लिए चुन लिया था, अपना दोस्त बनाने के लिए चुन लिया था। वह अदा हो और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उन्हें हिदायत अता फरमाई थी, सीधा रास्ता अल्लाह ने उनको दिखा दिया था, सिराते मुस्तकीम पर अल्लाह ने उनको चला दिया था। वह अदा हो गया सिराते मुस्तकीम, ऐसी मैं तो कुरान पाक में सिर्फ एक जगह जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की यह सिफात बयान की गई है मैंने आपके सामने पेश किए। इस तरह कई जगहों पर अलग अलग अंदाज में, अलग अलग जो है वाकियात के ज़ैल में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बड़ी अच्छी अच्छी और खूबसूरत सिफात बयान फरमाई है। मोहतरम हाजरीन, ये वक्त सिर्फ हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की यादगार मना लेना और कुर्बानी करके अपने हाथों को साफ कर लेना नहीं है, बल्कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की यादगार कुर्बानी का अहम मकसद ये है कि बंदा अल्लाह को राजी करे और हजरत इब्राहिम की जिंदगी के जो सिफात हैं उनको अपनी जिंदगी में अपनाए। और कोई मुश्किल नहीं, हर बंदा अगर चाहे तो उन सिफात को अपना सकता है। इसलिए हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी हमारे लिए मशाल राह है। मजीद उनका जिक्र खैर हम किताबों में पढ़ें, उलमा से सुने, बुजुर्गों से सुने, अल्लाह वालों से सुने, सुन करके एक एक बात अपने बच्चों को समझाएं, अपने घर की मस्तूरात को समझाएं, एक एक सिफत का जिक्र करें और उसे अपने अंदर लाने की कोशिश करें और उसकी मशक करें, होना चाहिए। बस रस्मी तौर पर कुर्बानी कर लेना और फिर साल में एक मरतबा हजरत इब्राहिम को याद कर लेना, ये कोई हकीकी और सच्ची मोहब्बत नहीं है। रही बात इस अशरे से हिज्जा की जो इबादतें हैं, उन इबादतों में से ये भी है, अगर के गुज़िश्ता जुमा उसके रोजों का जिक्र हमारे सामने आया था। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे अल्लाह के बंदे अल्लाह की बंदियां रोजे रख रहे हैं और एक बहुत बड़ा वो मुजाहदा कर रहे हैं अल्लाह से सच्ची मोहब्बत का और इन अय्याम की फजीलत का, इन अय्याम की फजीलतों को हासिल कर रहे हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत उन्हें कबूल फरमाए। रही बात जो जिन लोगों ने
अपनी मसरूफियात की वजह से या किसी वजह से इन अय्याम के रोजे नहीं रखे हैं और नफिल भी है, मुस्तहब भी है, जरूरी तो नहीं है नहीं रखे हैं, कोई बात नहीं, लेकिन कम से कम 9 ज़िलहिज्जा का रोजा जरूर रखने की कोशिश करें जो गालिबन मंगल का दिन है। और फिर अय्याम तशरीक, अय्याम तशरीक 9वीं ज़िलहिज्जा की फजर से, मंगल की फजर से लेकर 13वीं ज़िलहिज्जा के असर तक हर नमाज के बाद अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द बुलंद आवाज से, जिससे इस्लाम की शान और शौकत का मुजाहरा हो, बुलंद आवाज से एक मरतबा हर एक पर नमाज के बाद तकबीर कहना वाजिब है और औरतों के लिए भी ये वाजिब है, औरतों को भी बताया जाए, लेकिन औरतें ये तकबीर आहिस्ता कहेंगी। और इसी तरह ईद की रात में इबादत करना भी मसनून है, लेकिन ईद के दिन की बहुत सारी मसरूफियात होती हैं, इसलिए पूरी रात भी अगर इबादत ना कर सकते हो तो कम से कम उस दिन तहज्जुद का जरूर एहतमाम किया जाए, कुछ औरात वज़ाइफ का उस रात में जरूर एहतमाम किया जाए, सलातुल तौबा या सलातुल हाजत या कुछ कोई नमाज अल्लाह के यहाँ जो हमारा अल्लाह के यहाँ हमें खुद दिला सके उसको, उसका उन आमाल का एहतमाम करने की कोशिश की जाए। उस रात इबादत करना भी बहुत जो है फजीलत, उसकी बड़ी फजीलत अहादीस में बयान की गई है। और एक बात मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि ये जो मसला कई लोगों ने मुझसे पूछा और खामखा का फैला दिया गया कि पूरे घर की तरफ से एक बकरे की कुर्बानी से जो है पूरे घर की तरफ से वो अदा हो जाएगा, ये हमारे जो अहले हदीस भाई हैं, सलफी हजरात हैं, उनकी तरफ से ये फैलाया हुआ जो है खामखा का प्रोपेगंडा है, इसकी कोई हकीकत नहीं है। हाँ, एक हदीस है जिसमें एक सहाबे रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु के बारे में कहा गया है कि उन्होंने अपने पूरे घर की तरफ से एक बकरे की कुर्बानी दी और इसी को वो दलील बनाकर और इसी को वो जो है बुनियाद बनाकर ये प्रोपेगंडा फैला रहे हैं और इस पर अमल कर रहे हैं। अल्लाह ने सही हिदायत अता फरमाई, बात ऐसी नहीं है, बात असल में ये है कि उलमा ने फरमाया कि पूरे घर की तरफ से सवाब में सबको शरीक किया जा सकता है, ये आदमी कुर्बानी दे रहा है लेकिन पूरे घर को इसका सवाब मिले, घर के हर फर्द को इसका सवाब मिले, सवाब में कुर्बानी में सबको शरीक किया जा सकता है, वरना कुर्बानी एक भी आदमी की तरफ से अदा होगी जिस पर वो वाजिब है। जिस तरह नमाज हर एक पर अलग अलग फर्ज है, पूरे घर की तरफ से कोई एक आदमी सबकी नमाज पढ़ ले तो सबकी तरफ से नमाज अदा नहीं होगी, पूरे घर की तरफ से कोई एक आदमी रोजा रख ले तो सबके रोजे अदा नहीं होंगे, पूरे घर की तरफ से जिस पर हज फर्ज है और उसको एक आदमी हज पे चला जाए तो सबकी तरफ से वो साफ नहीं होगा। इसी तरह कुर्बानी भी घर के घर हर फर्ज पर जिस जो साहिब निसाब हो उस पर कुर्बानी वाजिब है, पूरे घर की तरफ से एक की तरफ, पूरे घर की तरफ से एक बकरे की कुर्बानी सबकी तरफ से अदा नहीं होगी, समाज में हाँ सबको शहीद किया जा सकता है। और एक हिकमत उसकी ये भी बयान की गई कि पहले जमाने में बहुत लोग गुर्बत भी थी और हालात भी कुछ ऐसे नहीं थे, हो सकता है पूरे घर में कोई एक ही आदमी साहिब निसाब हो और जिस सहाबी का वाकया बयान किया जा रहा है उनके पूरे घर में कई अफराद थे लेकिन कोई भी साहिब निसाब नहीं था, वो अकेले घर के बड़े थे, वो साहिब निसाब थे, उन्होंने अपने घर की तरफ से वो कुर्बानी पेश की और सवाब में सबको शरीक कर लिया। अब वो हदीस में ये बात आई कि उन्होंने पूरे घर में सिर्फ एक आदमी ने कुर्बानी की, अब वहां ये प्रोमिनेंट ये बात फैला दी गई कि पूरे घर की तरफ से एक कुर्बानी, ऐसी बात नहीं है, साहिब निसाब वो अकेले थे, ये भी हो सकता है। इसलिए जिस पर कुर्बानी वाजिब है हर एक को अदा करना है, ये मसला। और दूसरी बात मैं आपसे ये भी बयान करना चाहता हूं कि कुर्बानी का जो जानवर हम जबह करते हैं ये आम जानवरों की तरह नहीं है, उमूमन कुर्बानी के जो जानवर जबह किए जाते हैं उस वक्त
सिर्फ और सिर्फ बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर कह करके जो है वो जानवर ज़बह कर दिया जाता है। कसाई भी तो यही करता है, हर दिन हजारों बकरे कसाईयों के यहाँ कटते हैं, वो भी बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर। तो हमारे जानवर और हमारे कुर्बानी के जानवर में और उन कसाईयों के जानवर में क्या फर्क रहा? इसलिए कुर्बानी का जानवर अल्लाह के यहाँ बतौर तकर्रुब के पेश किया जा रहा है, वो स्पेशल होना चाहिए। मतलब ये है कि सुन्नत के मुआफिक उस वक्त अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने क्या क्या दुआएं पढ़ी थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस कैफियत और किस जज्बात के साथ कुर्बानी पेश की थी, ये होना चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुर्बानी के जानवर को ज़बह करने के वक्त पढ़ा था, इन्नी वज्जहतु वज्हिया लिल्लज़ी फ़तर अस्समावाति वल अर्ध हनीफ़न वमा अना मिनल मुश्रिकीन। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी पढ़ा था, इन सलाती व नुसुकी व महयाय व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। और फिर अल्लाहुम्मा मिनका व लका, ऐ अल्लाह ये जो मैं कर रहा हूँ ये आप ही की तौफीक से कर रहा हूँ और आप ही के लिए कर रहा हूँ। उसके बाद आपने जानवर के गले पर चुनी आपने चलाई है बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर कह करके, और उसके बाद फिर आपने पढ़ा अल्लाहुम्मा तक़ब्बलहु मिन्नी कमा तक़ब्बलत मिन हबीबिका मुहम्मद व खलीलिका इब्राहीम अलैहिम अस्सलाम। जरा आप जायजा लें, सोचें अपनी गुज़िश्ता कुर्बानियों के बारे में, क्या हमारी कुर्बानी इन तमाम दुआओं के साथ इस स्पेशल तरीके के साथ मसनून तरीके के साथ हुई है? उस वक्त ऐसा एक अजीब जो है माहौल होता है, पता ही आ गया है, जल्दी करो, जल्दी लाओ, उठाओ, रखो, फिर फौरन जो है बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर कह करके आम कसाईयों की तरह हम भी अपने कुर्बानी को ज़बह कर देते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए। अब रही बात की दुआएं क्या करें, दुआएं पहले ही भी दो चार मरतबा अच्छी तरह से पढ़ करके, अभी हमारे पास चार पांच दिन वक्त है, बार बार उन दुआओं को पढ़ करके अच्छी तरह से, और अब आए वक्त में जब वो दुआएं भी पेश की जाती हैं, जेब जबर समझ में नहीं आता, फिर उल्टा सीधा हो जाता है, परेशानी हो जाती है, और फिर कहते हैं आपको बाद में देखेंगे बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर, ऐसा नहीं होना चाहिए। पहले ही से उस रोजाना तीन चार मरतबा उसे पढ़ करके अच्छी तरह से आसान कर लिया जाए, सलीक कर लिया जाए, और फिर रोजाने का जब मौका है और न कसाई को जल्दी है न किसी और कोई परेशानी होगी, आसानी से उन दुआओं को पढ़ करके जैसे सूरह फातिहा हमें अच्छी तरह याद है, आसान से हम पढ़ देते हैं, इसीलिए बार बार हम उसे पढ़े हुए हैं। इसी तरह इन दुआओं को भी बार बार पढ़ करके उसके तरीके को अच्छी तरह समझ करके, उन दबा के मसाइल को अच्छी तरह समझ करके कुछ अच्छी अंदाज में सुन्नत वाले तरीके पर शरीयत वाले तरीके पर एक अच्छे अंदाज में हम अल्लाह हम हमारी कुर्बानी अल्लाह की बारगाह में पेश करें तो उसके कबूलियत में और इजाफा होगा और उसकी कबूलियत में और चार चांद लग जाएंगे। इसलिए मजीद जो मसाइल हैं वो आप उलमा से मालूम कर लें। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, सुनने वालों से ज्यादा अल्लाह ताला कहने वाले को अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दुआ।